देखो देखो प्राची बेटा, मैं आज तुम्हारे लिए पपीते के मुरब्बे से आइसक्रीम बनाऊंगा। अरे नहीं अंकल, क्यों झूठ बोल रहे हो? आप नहीं बना पाओगे पपीते के मुरब्बे से आइसक्रीम, क्योंकि आपने जो कल तरबूज वाली आइसक्रीम बनाई थी वो तो इतनी बेकार थी, मैंने खाई भी नहीं। अरे नहीं प्राची बेटा, वो तो कल के तरबूज ही खराब थे और इन लोगों ने लाइक सब्सक्राइब भी नहीं किया था, इसलिए कल मुझसे बेकार आइसक्रीम बन गई थी। अरे अंकल, आज सही से आइसक्रीम बनाना है, सभी लोग कर देंगे लाइक सब्सक्राइब। अरे नहीं प्राची बेटा, तुम थोड़ी सी पागल हो क्या? तुम्हारे कहने से कोई भी लाइक सब्सक्राइब नहीं करेगा। अरे दोस्तों, अंकल को तो यकीन ही नहीं आ रहा कि आप लोग कर दोगे लाइक सब्सक्राइब, तो सभी लाइक सब्सक्राइब करके कमेंट में अपना प्यारा सा नाम बताओ। अरे देखो बच्चों, बातों बातों में आइसक्रीम बन गई और टेस्ट करके बताओ कैसी लगी। अरे वाह अंकल, कितनी बढ़िया आइसक्रीम बनाई है।